तो भाई आज की वीडियो में 75,000 रुपए में एक पीसी बिल्ड रेडी करा है। कॉन्फ़िगरेशन की बात करते हैं, क्या क्या यूज करा है। Ryzen 5 का 5600F प्रोसेसर यूज करा है 6 को 62 की परफॉर्मेंस के साथ में। मदरबोर्ड MSI B550A Pro यूज करा है 2 रैम स्लॉट का। ग्राफिक कार्ड 9060 XT 8 GB वीरम का ग्राफिक कार्ड यूज करें गेमिंग एडिटिंग का। अगर आपको स्ट्रीमिंग करने तो बहुत काम आएगा। उसके बाद में 16 GB की DDR4 रैम यूज करिए HP की विद हीटसिंक के साथ में। 512 GB NVMe SSD यूज करिए स्टोरेज के लिए। पावर सप्लाई 650 वोट 80+ ब्रोंज यूज कर रहे हैं एनटेक की। 4 फैन का एक प्यारा सा ARGB केस मैश में। टोटल बिल्ड की प्राइस 75,000 रुपए। अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड बाय करना चाहते हो तो कॉन्टेक्ट कर सकते हो दिए गए नंबर पर रिक्स ऑफ इंडिया से।